WhatsApp यूज कला बोले मुई तुमको 12टा सेटिंग देखाबी सेटिंग की ट्रिक्स मिसा पाई पारास गोटे एप्लीकेशन डाउनलोड करबा पड़छ या गोटे एप्लीकेशन ला तुमके 12 प्रकार सेटिंग मिल जायछि अलग अलग एप्लीकेशन डाउनलोड करबा पड़े नहीं तुमके तो वीडियो लास्ट तक देखती रहो गोटे गोटे तुमके देखाबी एप्लीकेशन रो केते सेटिंग होना छे मन्ना दीपक और YouTube चैनल दesiatech सब लोग के स्वागत तो वीडियो लास्ट तक देखती रहो हम चैनल न करे असले सब्सक्राइब कर दिया सारे घंटे चिंता भी दिया जेनो ना टेक्निकल वीडियो का हम कोरापुटिया भाषा रे तो एप्लीकेशन ओपन करले एलाउ मार देसा परमिशन मांगला बोले एलाउ मारते जायसा तापर गेट स्टार्टेड लोग मारलास इते मारला पर इन लास्ट जोनटा बिसनी एटा ऑन कर देसा तापर बैक बारी आइसा तापर नि एंती बारी आइसी ओपन कला पर एप्लीकेशन के तो इति गोटे नै दुइटा नै 10 12टा तुमके फीचर मिल जायसी सेटिंग मन मिल जायसी तो गोटे गोटे तुम एप्लीकेशन डाउनलोड करू बोलनी 10 12टा डाउनलोड करबा पड़सी अलग हिसाब रे तुमे अलग एप्लीकेशन डाउनलोड करबार छ बोले तो इति 10 12टा एप्लीकेशन डाउनलोड न करी गोटे एप्लीकेशन लगा तुमके सब सुविधा दे देला छे तो एटा मी लास्ट में तुमको देखाबी प्ले स्टोर लो जाई करके डाउनलोड करसा तो इति फर्स्ट देलास नि हमके व्यू डिलीटेड मैसेज आइति मारसा बोलनी के एटा का टिक मार देलास ऑफ अपडेट मारलास इनेबल मार देसा तापर लास्ट टा नहीं तुमे आइसारी अलाउ मार देसा तापर बैक मार देलास बैक मारला पर तोमर बारी आइसी के जदि तुमके मैसेज गोट फटाई देसी यार डिलीट कर देसी तुम न पढ़ते कि फोटो न देखते डिलीट कर देसी बोलनी कि इ तोमर बारी आइसी ति फोटो आइसी इति तोमर चैट लेखलाट बारी आइसी फर्स्ट एटा सेकंड टा नि स्टेटस सेवर लग अब तुम सब वीडियो बना लिया छी एड आइले क्लोज कर देसा वीडियो बना लिया छी तो सेटा गोटे एप्लीकेशन डाउनलोड करबा पड़सी तो इति गोटे एप्लीकेशन लगा तुमके सब किसी सुविधा मिल गलानी रिसेंट स्टोरीज बोलनी कि एबे जे तुम स्टेटस लग रखला छ वीडियो मन बोलनी कि इति सब बारी आइसी अरे इति मार सब फोटो मन जे रखला छ ताटन सब इति बारी आइसी तो एटा डाउनलोड करबा सिंपली एटा मारला पर डाउनलोड सिन देला छ इति मार देसा बोलनी कि डाउनलोड हो जाइसी तो आई वीडियो तुम आग देखि सर्व जाओ देखि रिया पड़से तापर सेव स्टोरीज तुम जोंटा डाउनलोड कलास आइडा सब इति रहिसी जेंदी एटा वीडियो तापर इति फोटो इति डाउनलोड कला सब इति रहिसी अब का व्हाट्सएप लगरटा तापर आइला नि कि व्हाट्सएप वेब बेल काडा नि कि तुम सेम नंबर गोटे नंबर लगाया का दुईटा तने यूज करि पारास व्हाट्सएप तो क्यूआर कोड रहिसी क्यूआर कोड के नि तुम स्कैनिंग करी दुईटा मोबाइल लगे कि लैपटॉप लगे कि कंप्यूटर लगे मिसा यूज करि पारस तुम गोटे एक नंबर व्हाट्सएप के तो इति वीडियो मिसा दे देला छे वीडियो देखि देसा बोलने केंति करी तुम यूज करि पारस दुईटा ने व्हाट्सएप के सब जानि पारस तापर हमर आइला नि कि व्हाट्सएप क्लीनर 4 नंबर आइला नि व्हाट्सएप क्लीनर तो एंती आइला डिसमिस मार देलास डिसमिस मारला पर नि कि एंती आइसी इमेज तुमको जोंटा दरकार नाय व्हाट्सएप लोग के फटाई दिबे मने कर खंड दरकार नाय आइडा तुम टिक मार देसा डिलीट करबार छ बोलने कि टिक मारलास तापर डिलीट बोल तो लगला से डिलीट मार देसा तो डिलीट हो जाइए एंती कर तुम व्हाट्सएप लगा रखा फोटो मन डिलीट करि पारस तापर डॉक्यूमेंट वीडियो डिलीट करि पारस स्टेटस ऑडियो फाइल वॉइस फाइल सब किछि डिलीट करि होइसी एंती कर तुम व्हाट्सएप के क्लीन करि पारस तापर आइला नि कि वाल कैन चैट लग मार लेखा डाइस बोलनी कि तो पास्ट तुम लास्ट रहिसी एटा लास्ट टा जाई करी ऑन कर देसा ओके मार देलास तापर बैक बारी आइसा बोलने कि एटा का ऑन कर देसा एटा ऑन कर देला पर ने कि ओपन व्हाट्सएप एटा काटा आइसी बोलने कि व्हाट्सएप तुम यूज करी मिसाने कि व्हाट्सएप चलाई करी तुम इंडी पारास कोंती गालास नि मने करने कि तुम व्हाट्सएप यूज करबार আছে बोले मोबाइल लो देखतिले तो कोंती मिसा उधरी जाइसा तो चली करी मिसा तुम ने कि व्हाट्सएप यूज करबारस देखा तले मो रात मिसा डिसलान तले बैक कैमरा ऑन हो जाइसी तुम तले मिसा देखति रहिसा अरे इंडी करे व्हाट्सएप यूज करि पारस कार सेटिंग करबार छ बोले मिसा सेटिंग करि पारस तो बढ़िया सुविधा देला छ मस्त देला छ जे मन बेसी बिजी रहिलेन व्हाट्सएप लगे तापर हमर आइलन नि कि पैक चैट एंड कॉल बोले तो इति मासा बोले काट ने कि एड डाल काट देसा डिसमिस मार देलास तुम इति नि कि गोटे फेक बोले नकलीटा गोटे तुम व्हाट्सएप बनाई पारस जेंति कि सेम व्हाट्सएप पर आगर होइसी तुम इति का मैसेज करबा नि कि डायरेक्ट तार नंबर इति मारसा ऑनलाइन टाइपिंग सब सेटिंग से करि पारस सेव कर देलास तार नंबर तार ना मैं को खाइट मिसा सेव कर देलास नि कि अरे ता मैसेज करि पारस तुमर नंबर तार लगन न जाए कि तुमर खाइ आईडी कि खाइट मिसा तार लगन न जाए से जान ना पारे कि एटा के मो मैसेज गला जत बोले तुम इति नि कि फालतू डावट नकली डावट व्हाट्सएप यूज करि पारस तुम सांग मन के मजाक करबार छ तापर हमर आइले नि कि एक्सी फेसेस बोली जेंटा कि व्हाट्सएप लोग के मन
यूज कर एंतिका सिंबल मन संग तैयार करी फेस प्राडा मन एंती मुंह प्राडा मन यूज करबा कि ना तो एडा तुमको मिल जाइए एडा तुमको सेंड करवा पाए कि इति मारसा शेयर लोग मारलास मारी कर कॉपी करी तमे जाई कर व्हाट्सएप लो जाई कर पेस्ट करी मिसा सेंड करी पारास न डायरेक्ट व्हाट्सएप लो मारी करी मिसा सेंड करी पारास तापर इंस्टाग्राम लो करी पारास तापर फेसबुक लो मिसा तमे एडा मन सब यूज करी पारास तो बढ़िया बढ़िया एडा देला छे एफी रो एंग्री रो तापर अलग अलग आड मिसा देला छे इते तो बढ़िया बढ़िया एडा देला छे जे मन एडा मन यूज कर डायरेक्ट मेसेज तुम काय सुविधा एडा गोटे मस्त सुविधा देला छे काटा बोले तमे कार गोटे नंबर लगे मन कर फोटो गोटे फाटाइबार আছে आरे तार नंबर नहीं तुमके सेव करवा दरकार ना ताके तुमर लाइफ रे के मिसा तार संग तुम मिसबार ना गोटे तरह ताका गोटे मेसेज करबार আছে कि फाटाइबार আছে तो एंतिका नंबर मन आइसी काहे फालतू रे तार नंबर को सेव करछ तुमर फोन लगे तो सेव न करते डायरेक्ट मेसेज करि पारासी तार नंबर मार दिसा तुम इंटर मेसेज कार्ड फाटाइबार আছে कार्ड लिख कर फाटाइबार আছে फाटाइ दिसा इति अरे सेंड कर दिसा बोलनी कि ताका बार जाइसी तार नंबर मिसा तुम सेव करबा दरकार नहीं तापर आइला टेक्स्ट रिपीटर ए वीडियो में हम बनाइले आप दु गोटे तो एटा एप्लिकेशन डाउनलोड करबा पड़सी तुमको एटा ए गोटे एप्लिकेशन लगा सब की सुविधा दे देला छे मने करो मुई लिखली काके गोटे आई लव यू मने कर रानी बोल लिख देली तो एटा नहीं कि बार बार केंति कर फटाइसा इथे लिखला छे न्यू लाइन ऑफ बोली नंबर ऑफ रिपीट टेक्स्ट मने कर तुम केतरा फटाइबार আছে गोटे तरे केतरा फटाइबार আছে मने कर मुई लिखली 100टा रिपीट देखा 100टा इति बारी आइला गोटे तरे तुम 100टा फटाइसा से बाय आ जाइसी मगे एते स्पीड केंदी कर सिलेक्टलानी बोली करी आर लाइन भी चेंज करि पारास एटा ऑफ कर देसा बोलने के तुमर लाइन अलग प्रकार हो जाइसी अरे तुम देला देखा एंती लाइन बारी आइसी अरे एटा देवन कर देसा अरे रिपीट लो मार देसा बोले एंती तले तले लाइन बारी आइसी तुम एटा कॉपी करसा कॉपी करी कॉपी गला तुम जाई कर व्हाट्सएप लो जाई कर शेयर करि पारास डायरेक्ट गोटे तरे एते गुडी केंति कर लेखला छ बोलसी बाबसी तुम काके देखा इति कार्ड लगा गेल मग नकुआ शेयर लोग मारी कर मिसा व्हाट्सएप लो डायरेक्ट जाई कर शेयर करि पारास तुम सांग मन मजा करबार আছে कि काके गोटे तुम गर्लफ्रेंड की बॉयफ्रेंड के मनाइबार আছে बोली मिसा करि पारास तो लगा गेल मग नकुआ तुम बुझछ देखा सेटा टेक्स्ट टू इमोजी एटा मिसा देला আছে जे मन इमोजी भेजबा बेसी पसंद करबाय मने कर मुई लिखबी हेलो लिख देली मने कर हेलो के नहीं तुमके इमोजी संग करबार আছে तो इमोजी ले मारलास देख मने कर काडा लव चिन्ह बड दे देली तापर ट्रांसफॉर्म मार देली बोलनी कि देखा बारी आइला हेलो बोलनी कि तुमर लव चिन्ह लगोनी आ सब तैयार हो गेला तो एटा तुम डायरेक्ट कॉपी करी मिसा पेस्ट करी तुम अलग अलग फाटाई कर सेंड करि पारास नले शेयर लोग मारसा डायरेक्ट शेयर लोग मारला पर व्हाट्सएप रे जाई करी सेंड करि पारास तुमके बहुत कष्ट रेटा लेख करी मो फाटाइला चल अब बेके मन मिसा तो लव चिन्ह मिसा करि पारास तापर देखा अलगाटा मिसा यूज करि पारास मने कर मु एटा मार देली ट्रांसफर लो मार देलास तो देखा बारी आइला एटा हमर हेलो लेखलास हाय की कार्ड मिसा लिख पारास तो मस्त लागस एटा मिसा फाटाइबा वाला मन के बेसी कष्ट करबा न पड़ेनी तापर सेक टू ओपन लेखलास नि सेक टू ओपन ए डाले देखि दिसा आलो तापर काट देलास एटा ऊपरटा नहीं कि ऑफ रही बोले ऑन कर देसा ऑन कला पर काट आसी बोले कि फोन के नहीं तुम हलाइसा बोले नहीं कि व्हाट्सएप तुम ओपन हो जासी देखा बारी आइला तले बारी आसी मोर दुईटा व्हाट्सएप तो व्हाट्सएप मार देसा व्हाट्सएप गोटे तुम रही बोले डायरेक्ट ओपन मिसा हो जासी ना बोले व्हाट्सएप बारी आसी बोले हिंदी व्हाट्सएप ओपन करि पारास तुम तापर गैलरी लास्ट देलास तो ने गैलरी ये गैलरी खाड़ा बोलने कि तुमके नहीं कि अब व्हाट्सएप लगटा सब किसी देखासी वीडियो कि फोटो मुई व्हाट्सएप लगर वीडियो गोटे मिसाइबे ना तो फोटो आछे फोटो बारी आइला वीडियो रहली कि वीडियो सब बारी आइसी अब व्हाट्सएप लो डाउनलोड करसे जोंटा मन एटा मन तुमके इति आइसी अलगाटा मन न आसे तो प्ले स्टोर लग जाइसा प्ले स्टोर लग लिख दिस ने कि वेब बॉक्स बोली सावल बारी आइसी देखा लोगो में से देख दियास तो एटा जाई के तुम इंस्टॉल मारी करे यूज करि पारास तो वीडियो भल लागे लाइक कर दियास लाइक कले काट आइसी बोले यूट्यूब आरी अधिक लोगन के देखाइसी मोर वीडियो के अरे अधिक लोगन मिस जानि पारत अरे हमके मिसा वीडियो बनाया भल लागसे अरे तुम लाइक करसा बोले अरे कमेंट कर केंति लागला अरे हम चैनल नुआ कर आसी बोले सब्सक्राइब कर दियास इंदा कोरापुटिया भाषा टेक्निकल वीडियो देखा पाए तो धन्यवाद।